हेलो मॉमीज़, डियर मॉमीज़, यदि आपके छोटे बच्चे को जो कि 0 से 6 मंथ तक का बेबी है उसको सर्दी हुई है, खांसी हो रखी है, तो आप गार्लिक गार्लैंड का इस्तेमाल कर सकती हैं। गार्लिक गार्लैंड बहुत उपयोगी होती है। आप लहसुन की कलियां लीजिए और उसको एक धागे में पिरो के उसको नोट करके आप अपने बच्चे के गर्दन में डाल सकती हैं, जो कि बच्चे के एकदम चेस्ट से टच होनी चाहिए और ऊपर से आप कपड़े पहना दीजिए। आपके बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम में बहुत आराम मिलेगा और जो भी चेस्ट में कंजेशन है वो भी एकदम ख़त्म हो जाएगा। तो आप भी गार्लिक गार्लैंड बनाकर अपने बच्चे के गर्दन में ज़रूर पहनाइए और बच्चे को बहुत आराम मिल जाएगा। ऐसे ही जानकारी चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।